Good morning, kids. How are you all? You all are fine. Very good. See, kids. Nowadays, you are listening to your mama. Mama said to me, "Yeah." So, mama is saying, "मेरा बच्चा बहुत प्यारा हो गया है. हर एक बात मानता है." Yeah, your mama is giving you star always. Oh my God. But what can I do? No one is giving me star. You are not meeting me. Yes. So, you will come to school? No, not now. You cannot come to school. Okay? For that only, every day I am standing in front of you. So, through this video, we can meet, we can share our views. Okay? You are not happy? Good. Now we'll revise that poem. Hey, dear leader. Yes? Okay, fine. Stand up, all of you. Okay, now we'll sing that. Fine? Okay. Hey, diddle, diddle, a cat and a fiddle, the cup jump over the moon. The little dog laughed to see us with such a sport, and he ran away with the spoon. Oh my God, kya hoga ye poem mein? Okay. Once again, yeah, I'm ready for that. Just wait. It is a funny poem. Okay, dish and spoon can run. वो भाग सकते हैं क्या? No, just imagination. Okay, and it is a very funny poem. So once again, I will sing for you. Fine, ready? Stand up and say with me. Good. Hey, diddle, diddle, a cat and a fiddle, the cow jump over the moon. The little dog laugh. To see a such a sport, and the dish ran away with the spoon. Okay, fantastic. Now tell your mama. Mama, dish and spoon are running. Okay, then she will also laugh. Okay, fine. Just it's a funny poem here. You can enjoy singing with. Okay, good. Now, what? Yes, next letter we have to see and what? What is it? क्या है वो? मैं बता दूँ A, B, C, D, E, F and G also. So today मैं will introduce small cursive H. How to write that? Okay? And yes, we will learn today. Sorry, you have to learn next opposite words. Okay? In last period I promised you. Fine. So how to write small cursive H? And next 5 opposite words today we will learn in this period. Fine, ready? So please, my dear kids, settle down. Take your all things, books, notebook, pencil, pen, sharpener, eraser. Yeah. Oh my God. Already you took. Very nice. Now settle down. Okay. Fine. So my dear kids, once I will write all the dot letters. Just look at the board. This one A. Yes, dear, wait. You can also write with me. Whatever dot letters, yes, ma'am is going to write. With me only you have to write in your notebook. Okay, write down today's date. Okay, after that, make a stack and you can start. Ma'am ke saath mein aapko likhna hai, jo letters ma'am ne aapko padhaye hai. Okay? शार्पन या पेंसिल मैम विल वेट फॉर यू मैम उठ जाएंगे आपके लिए कम ऑन टेक योर पैन पेंसिल इरेजर शार्पनर यू हैव टू होल्ड इरेजर इन योर लेफ्ट हैंड ओके शार्प योर पेंसिल प्रॉपरली रेडी किड्स आई होप यू ऑल आर रेडी गुड नाउ यू हैव टू राइट विथ मी ओनली फाइन स्टार्ट नाउ ए स्मॉल कर्सिव ए विल कंप्लीट A don't go ahead, then you will give star. Please, बच्चों सामने नहीं जाना है. We'll write together, okay? Good job. Now finger distance keep in your mind. Now after A, finger distance you have to pay. I told you that thing. Good. Then finger distance, then next letter B. Don't go ahead. Very nice. Oh my God, you are writing with me. Good job. Next C. Then D,
Will write here? No. Absolutely correct. Will check the line. Good job. It means you have been studying at home. Yeah. Mom, ki galat chal rahi hai kya? No. F is different letter. Uski height zyada hai. Okay. Now keep your pencil down. If you completed till G, then keep your pencil down. Now next letter. No. नहीं आता है आपको मैम टीच यू दैट इज ओनली आवर टुडेस टॉपिक गॉट इट एवरीवन कीप योर पेंसिल डाउन यस गुड जॉब नाउ वी हैव टू लर्न स्मॉल कर्सिव एच स्मॉल कर्सिव एच रेडी फॉर दैट गुड जॉब सो माय डियर किड्स आई विल सो टेक माय ऑल चॉक इन माय हैंड फाइन एंड फर्स्ट वी हैव टू ड्रॉ व्हाट Long upper stroke. What? Long upper stroke. Yes, long upper stroke. After that, just wait a minute. Second step, backyard. What? Backyard. Okay, then third one, meet your friend and come down. Got it? First step. सेकेंड एंड थर्ड सबसे पहले लॉन्ग अपर स्ट्रोक देन बैक कैप देन थर्ड कम डाउन ये तीन स्टेप याद हो गए आपको ओके सबसे पहले ये जाएगा लॉन्ग अपर स्ट्रोक सबसे पहले बोर्ड की तरफ ध्यान दो बच्चों फर्स्ट वन एंड शुड बी टच द लाइन देन सेकेंड जस्ट बैक कैप फाइन गॉट इट सेकेंड क्या हो गया बैक कैप थर्ड Come down with standing line. नीचे आ जाओ standing line के साथ में. Okay, now three steps we completed. Now next one, fourth one. Just look at the board. First, second backhand, third standing line. Now fourth, what is that? So I will change my chalk. See, from this blue line, second blue line, you have to go up. ओके आधे रास्ते तक ऊपर चले जाओ फाइन लुक एट द बोर्ड फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ स्टेप क्या है ब्लू लाइन सेकेंड ब्लू लाइन और फर्स्ट ब्लू लाइन है ना इन दोनों के बीच में जाना है यही लाइन से दूसरी लाइन नहीं ड्रॉ करना है यही लाइन से ऊपर जाइए आधे रास्ते तक गए नाउ नेक्स्ट स्टेप क्या है आगे का स्टेप हमारा यहां से उसको टर्न कर लीजिए उल्टा ही सी माय डियर किड्स फोकस ऑन यस जब हम यहां पे चले गए तो मैम ने यहीं से उसको क्या कर दिया टर्न कर दिया ये उल्टा ही बन गया हम यहां तक आए फिर मैंने इसको ये यहां पे टच नहीं होना चाहिए देखो यहां पे प्लेस दिख रहा है स्मॉल प्लेस इज देयर ओके गॉट इट देन नेक्स्ट व्हाट इज दैट सी फर्स्ट स्टेप ये है लॉन्ग अपर स्ट्रोक सेकंड स्टेप बैक कैप गॉट इट एवरीवन थर्ड वन कम डाउन स्टेप आई थिंक सो यू गॉट दिस मच फोर्थ वन क्या है फोर्थ नंबर का स्टेप क्या है ये ब्लू लाइन से सेम लाइन से आपको आधे रास्ते तक ऊपर जाना है गो अप टिल हाफ रुक जाओ यहां पे वेट ये लाइन को टच नहीं करना है डोंट टच दैट लाइन यहीं पे रुक जाओ आधे रास्ते तक रुक जाना है उसके बाद में वहीं से आपको ये जिससे हम ऊपर गए यहीं से हमें टर्न करना है लाइक दिस उल्टा ही ओके नाउ व्हाट यू हैव टू डू जब यहां पे ये टच हो गया तो इसको टच होने के बाद टेल बनाना है यहां व्हाट इज इट इट इज स्मॉल कर्सिव एच It is small cursive H. See, these are the steps. बच्चों आप बोलते हैं मैम नहीं आ रहा है क्यों नहीं आ रहा है आप मैम की बात नहीं सुन रहे हो और नहीं देख रहे हो मैम इज कंटिन्यूअसली गिविंग यू इंस्ट्रक्शन एंड मैम इज राइट
अकॉर्डिंगली। मैम बता भी रहे हैं और लिख भी रहे हैं, सेम यू हैव टू, आपको भी वही करना है। गॉट इट? इफ यू विल राइट लाइक दिस देन योर मैम विल गिव यू बेल। हैप्पी? गॉट इट? सो विल राइट हियर। नाउ यू हैव टू टेक योर पेंसिल इन योर हैंड। अभी आप आपकी पेंसिल लेंगे हाथ में एंड यू हैव टू राइट विद मी स्लोली। आई विल टेल यू, डोंट वरी, हमें कहीं जाना नहीं है, पूरा बॉम्बे। ओके रेडी माय डियर किड्स? ओके नाउ विल राइट योर, फाइन। चलो आपका पेंसिल उठाइए, सबसे पहले सेकंड टू लाइन पे चले जाइए सब। रेडी? ओके नाउ लॉन्ग अपर स्ट्रोक, चलिए मैं आपके साथ में लॉन्ग अपर स्ट्रोक एंड टच। हो गया टच, गुड जॉब। देन रेड लाइन के ऊपर ही बैक कैप बनाइए, बैक कैप, गुड। देन कम डाउन, सीधा नीचे आइए स्ट्रेट लाइन के साथ ब्लू लाइन तक। कहां तक आना है? ब्लू लाइन तक आना है। आ गए? फिर वही लाइन से आपको ऊपर जाना है, आधे रास्ते तक चले जाइए, आधे रास्ते तक चले गए, एक डॉट दीजिए, बट पेंसिल नहीं उठाना है आपको। ओके पेंसिल नहीं उठाओगे आप, यही से मैम इसको यू टर्न करेंगे। देखिए मैम ने यू टर्न कर लिया है, कंप्लीट पूरा यू नहीं है, मैम आधे रास्ते से मैम ने टर्न कर लिया है। ठीक है, फिर ये यू टर्न यहां पर टच होने के बाद आपको उसको टेल बनाना है, आउट करना है। गॉट इट? इट्स स्मॉल Yes, बच्चों आपको मेरे साथ में लिखने की कोशिश करना है। वॉइस आगे लॉन्ग अपर स्ट्रोक, या मैम इज वेटिंग फॉर यू, मैम उतरे, चलो लिखिए आपको। देन बैक कैप, बैक कैप, देन कम डाउन, सीधा नीचे आइए, आ गए हम नीचे, आ गए, सीधा नीचे आइए, आ गए। फिर वही लाइन से आधे रास्ते तक ऊपर जाना है, वही लाइन से हमें कहां तक जाना है? आधे रास्ते तक। ओके बीच में जाके रुक जाइए, रुक गए, फिर वहां से आपको टर्न करना है, लाइन को टच नहीं करना है, वहीं से टर्न दो, वहां पे स्पेस दिखनी चाहिए। देखो मैम की दिख रही है, यहाँ पे छोटा कॉर्नर दिख रहा है ट्रायंगल के जैसे। ओके हो गया, फिर इसे हमें टेल बनाना है। आपकी मिस्टेक कहाँ हो रही है मैं बताती हूँ, मुझे पता है आप लोग कहाँ कर रहे हो मिस्टेक्स। आपने ये बराबर कर लिया है अपर स्ट्रोक, बैक कैप आपका बराबर है, आपकी स्टैंडिंग लाइन बराबर है, आप क्या कर रहे हो जब ऊपर जा रहे हो तो यहां तक जा रहे हो, ये रॉन्ग है। मैम ने आपको ब्लू लाइन तक जाने के लिए बोला ही नहीं था, मैम क्या बोल रहे हैं आपको, आधे रास्ते तक चले जाओ, ये यहाँ ये बराबर है, दिस वन आल्सो करेक्ट, दिस वन आल्सो करेक्ट, नाउ टिल हाफ ओनली, आधे रास्ते तक चले जाओ एंड टेक अ टर्न, यहीं से टर्न लेना है आपको, राइट? देन आफ्टर टचिंग द लाइन जस्ट मेक अ टेल। गॉट इट? इफ योर लाइन इज टचिंग द ब्लू लाइन व्हेनेवर यू आर टेकिंग कर्व, सो इट इज रॉन्ग, डोंट गो कंप्लीटली अप, पूरा ऊपर नहीं जाना है। What man is saying continuously? When you are going up till half, see, half line only you have to cover. जब आप नीचे से ऊपर जा रहे हो तो आधे रास्ते तक चले जाओ, ब्लू लाइन को यहाँ पे टच नहीं करना है, इट्स रॉन्ग, आधे रास्ते तक चले जाओ। देखो मैंने मैम ने दूसरा चौक यूज किया है, इसका मतलब मैम यहाँ से यहाँ तक आ गए। Now after that take a turn, touch the line and out. It's correct. Got it? Once again, ma'am, will explain you. Long upper stroke, back cap, come down, go up. Okay? Till half point only. Then take a turn, touch and out. Got it? Understood how to write it? Yes or no? Good. So, you have to follow these steps and you have to write down. If you are unable, ask your mama. जो भी स्टेप्स मैम ने दिए ना स्लोली स्लोली करके देखो, बट शार्प योर पेंसिल एंड स्लोली अपर स्ट्रोक, देन वॉच बैक कैप, देन कम डाउन स्ट्रेट, फिर क्या करना है,
तीन लाइन से आगे रास्ते तक जाना है, डोंट कवर फुल वे, ओके, पूरा नहीं कवर करना है, आगे तक चले जाओ, देन टेक योर टर्न, देन मेक अ टेक, ओके, सो दिस ऑल स्टेप्स यू हैव टू फॉलो, देन यू कैन कंप्लीट एच. Got it? Very nice. So, my dear kids, now we will switch on opposite words. Okay? So, it is my next page. This is a margin line. I will make a here star. You have to write with me only. Aapko mam ke saath mein likhna hai. O capital double P O S I T E. जैसे मैम ने पेज को चेंज कर लिया है आपको भी करना है. फिंगर डिस्टेंस वर्ड्स अपोजिट वर्ड्स अपोजिट वर्ड्स. बिफोर दिस यू लर्न फाइव अपोजिट वर्ड्स. सो टुडे वी आर गोइंग टू लर्न नंबर सिक्स. सो यू आर ट्राइंग टू नंबर सिक्स. नंबर सिक्स आएगा क्योंकि इसके पहले हमने पांच कंप्लीट किए हैं. ओके, सो नंबर सिक्स है पी यू डबल एल पुल. राइट विथ मी, पुल अपोजिट. दिस इज द साइन ऑफ अपोजिट. ऑलरेडी आई टॉट यू, सो डोंट कंफ्यूज. देन पुल अपोजिट पुश. मैम वो मुझे पुल कर रहा है, खींच रहा है. मैम वो मुझे पुश कर रहा है. अलवेज यू आर सेइंग दैट वर्ड. पुल अपोजिट पुश. पी यू डबल एल पुल अपोजिट पी यू एस एच पुश. Pull opposite, P-U-S-H, push. Write with me. Okay, say and write. जब भी आप लिखते हो, बोल बोल के लिखिए. Next, seventh number, that is new opposite old. Yeah, you are saying to your friend, see, it is my new dress. New means naya. Old means purana. N-E-W, new opposite. This is the sign of opposite. And old, old. Pink color का dress मेरा नया है and blue one is old. जो blue है वो मेरा old dress है and pink one is new. Okay, fine. So N E W new opposite old, old. Got it, my dear? Next, U B up means Uber. Opposite D-O-W-N down up opposite down up opposite D-O-W-N down. Okay, up opposite D-O-W-N down. Number 9, ready? Okay, B-I-G big opposite big yani bada, big opposite small. S M A double L small, big small, big small. B I G big opposite S M A double L small. Got it? Big opposite S M A double L small. And last 10 number F A T fat, fat यानी मोटा. आप बोलते हो ना आपके फ्रेंड को टीज करते हो. Yes, F A T fat opposite T H I N thin मोटा पतला. Yes, मोटू पतलू की सीरियल भी आप देखते हो. Am I right? Okay, fat opposite T H I N thin. Fat opposite T H I N thin. So you have to write this words 3 times and read 5 times. Okay, now you completed with me. That is your class work. And when you will practice, that is your PH. Okay, next page you have to use for your PH. Got it, my dear kids? Very good. So, it's my humble request, my dear parents. Please guide them, take care of kids and just listen what they are saying. If they are having curious, please drop out your queries. I will give you a solution. Thank you.